जय श्री राम दोस्तों, आज का रामायण पर ए दारिका परिचारिका करि पालवी करुणा नहीं अपराधु शमी बो बोली पड़े बो दीतियो गई पुनि बानु कुल भूषण सकल सन्मान निधि समदी किए कही जाती नहीं बिनती प्रस पर प्रेम परिपूर्ण ही है। इन लड़कियों को टहलनी मानकर नई नई दया करके पालन कीजिएगा। मैंने बड़ी डिठाई की कि आपको यहाँ बुला भेजा, अपराध क्षमा कीजिएगा। फिर सूर्यकुल के भूषण दशरथ जी ने समधी जनक जी को संपूर्ण सम्मान का निधि कर दिया। उनकी परस्पर बिने कही नहीं जाती, दोनों के हृदय प्रेम से परिपूर्ण है। बृंदारिका गण सुमन बर सिंह राउ जन वासे सले दुंदु विजय दुनी बेद दुनी नव नगर को तुहल भले तब सखी मंगल गान करत मुनीस आयु सिपाही के दुल दुलन सहित सुंदरी चली को वर ले आई के। देवतागण फूल बसा रहे हैं, राजा जनक राजा जनवासे को चले नगाड़े की ध्वनि जय ध्वनि और वेद की ध्वनि हो रही है। आकाश और नगर दोनों में खूब कौतूहल हो रहा है। तब मुनीश्वर की आज्ञा पाकर सुंदरी सखियां मंगल गान करती हुई दुल्हनों सहित दुल्हों को लिवाकर को कोहबर को चली। पुनि पुनि रामी चितव सिए सकुचति मनु सकुच रेना हरत मनोहर मीन शबी प्रेम पिया से नैन सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम जय श्री राम मंगल भवन मंगल हारी दबु सुदशरथ अजर बिहारी मेरे प्रभु राम जय श्री राम। सीता जी बार बार राम जी को देखती हैं और सुखचा जाती हैं, पर उनका मन नहीं सुख जाता। प्रेम के प्यासे उनके नेत्र सुंदर मछलियों की छवि को हर रहे हैं। श्याम शरीर सुभाए सुहावन शोभा कोटि मनोज लजावन जावक जुत पद कमल सुहाए मुनि मन मधुपर है तज निशाए। श्री रामचंद्र जी का सांवला शरीर स्वभाव से ही सुंदर है, उसकी शोभा करोड़ों कामदेवों को ले जाने वाली है। महावर से युक्त चरण कमल बड़े सुहावने लगते हैं, जिन पर मुनियों के मन रूपी बोरे सदा छाए रहते हैं। पीत पुनीत मनोहर दोती हरती बाल रवि दामिनी ज्योति कल किंकनी कटी सूत्र मनोहर बाहु विशाल विभूषण सुंदर पवित्र और मनोहर पीली धोती प्रातः काल के सूर्य और बिजली की ज्योति को हरे लेती है। कमर में सुंदर किंकनी और कटी सूत्र है, विशाल भुजाओं में सुंदर आभूषण शोभित है। पीत जन माश विदेही कर मुद्रिका चोरी चितुलई सोहत ब्याज साज सब साजे उद आयत उद्भूषण राजे पीला जिन्हें महान शोभा दे रहा है। हाथ की अंगूठी चित को चुरा लेती है। ब्याह के सब साज सजे हुए हैं, वह शोभा पा रहे हैं। चोरी छाती पर हृदय पर पहनने के सुंदर आभूषण सुशोभित हैं। पियर ऊपर ना का खास होती धूम आचरण लगे मनि मोती नैन कमल कल कुंडल काना भदन सकल सौंदर्य निदाना पीला दुपट्टा कांखा सोती शोभित है, जिसके दोनों शोरों पर मणि और मोती लगे हैं। कमल के समान सुंदर नेत्र हैं, कानों में सुंदर कुंडल हैं और मुख तो सारी सुंदरता का खजाना ही है। सुंदर प्रकटी मनोहर नासा बाल तिलकु रुचिरता निवासा सोहत मोर मनोहर माथे मंगल में मुकुटा मणि गाथे सुंदर भुहें और मनोहर नासिका है। ललाट पर तिलक तो सुंदरता का घड़ी है, जिसमें मंगल में मोती और मणि गुंदे हुए हैं। ऐसा मनोहर मोर माथे पर सो रहा है,
गाते महामणि मोर मंजुल अंग सब चित चोर ही पुर नारी सुर सुंदरी बरी बिलो की सब तिन तोर ही मणि बसन भूषण बारी आरती करी मंगल गावही सुर सुमन बरसही सूत मागद बंदी सुजसु सुनावही सुंदर मोर में बहुमूल्य मनिया गुंथी हुई है सभी अंग चित को चुराए लेते हैं सब नगर की स्त्रियां और देव सुंदरियां दुल्हा को देखकर तिनका तोड़ रही हैं और मणि वस्त्र तथा भूषण निशावर करके आरती उतार रही हैं और मंगल गान कर रही हैं देवता फूल बरसा रहे हैं और सूत मागद और बाट सुजश सुना रहे हैं को हबरियान कुंवर कुंवरी सुवासिनी सुख पाई के अति प्रीति लौकिक रीति लागी करन मंगल गाय के लै कोरी गोरी सिखाब रामी से ये सन शारद कहे रनिवासुहास बिलास रस बस जनक को फल सब लहे स्वग्नि स्त्रियाँ सुपाकर कुंवर और कुंवरियों को कुल देवता के स्थान में लाई और अत्यंत प्रेम से मंगल गीत गाकर लौकिक गीति करने लगी। पार्वती जी श्री रामचंद्र जी को लहकोर सिखाती हैं और सरस्वती जी सीता जी को सिखाती हैं। रनिवास हास विलास के आनंद में मगन है सभी जन्म का परम फल प्राप्त कर रही हैं। निज पानी मणि महु देखी अति मूर्ति स्वरूप निदान की चालति न बुझ बलि ब्लोक निबिरवे बस जान की कौतुक विनोद प्रमोद प्रेम न जाई कही जानी अली बर कुंवरी सुंदर सकल सकिल वाई जन वास ही चली। अपने हाथ में मनियों हाथ की मनियों में सुंदर रूप के भंडार श्री रामचंद्र जी की परछाई दिख रही है। ये देखकर जानकी जी दर्शन में वियोग होने की वजह से बहुरूपी लता को और दृष्टि को हिलाती डुलाती नहीं है। उस समय के हंसी खेल और विनोद का आनंद और प्रेम कहा नहीं जा सकता, उसे सखियां ही जानती है। तदंतर वर कन्याओं को सब सुंदर सखियाँ जनवासियों को लिवा चली। तही समय सुनी आशीष यहाँ तहाँ नगर नव आनंद महा चिरुचियों चोरी चारु चारो मुदित मन सब ही कहा जोगिंद सिद्ध मुनीस देव बिलोकी प्रभु दुन्दु बिहनि चले हर्षि बर्षि पसून निज निज लोक जय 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 बनी। उस समय नगर आकाश यहाँ सुनिए वहाँ आशीर्वाद की ध्वनि सुनाई दे रही है और महान आनंद छाया है। सभी ने प्रसन्न मन से कहा कि सुंदर चारों जोड़ियाँ चिरंजीवी हों। जोगीराज सिद्ध मुनीश्वर और देवताओं ने प्रभु श्री रामचंद्र जी को देखकर धुंधुबी बजाई और हर्षित होकर फूलों की वर्षा करते हुए जय हो जय हो जय हो कहते हुए वे अपने अपने लोक को चले। साहित सहित वधू तिन कुंवर सब तब आए पितु पार शोभा मंगल मोद भरी उमगे उजनु जनवास सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम जय श्री राम मंगल भवन मंगल हारी प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी मेरे प्रभु राम जय श्री राम। तब चारों कुमार बहुओं सहित पिताजी के पास आए। ऐसा मालूम होता था मानो शोभा मंगल आनंद से भरकर जिनवासा उमड़ पड़ा हो। बोल सियापति रामचंद्र की जय।